हेलो नमस्ते दोस्तों। खांसी और जैसे जुकाम हो उसमें खाने के लिए गुड़ का मसाला बना रही हूँ, तो बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो आप देख सकते हैं करीब 150 ग्राम गुड़ है, 200 ग्राम। और इसको हम सारे गुड़ को कूट लेंगे, छोटे टुकड़ों में कर लेंगे। ये देखिए इस सब गुड़ को मैंने इस तरीके से फोड़ लिया है। देखिए इस गुड़ के अंदर हम ये अदरक, पिसा हुआ अदरक है, इसको अच्छे से पीस लिया है छील के। और ये हल्दी और अजवाइन 1 चम्मच, देखिए ये सरसों का तेल डालूंगी। और 1 चम्मच घी, देखिए 1 चम्मच गाय का घी, सब पानी, गुड़, और इसको बिठा देंगे। और इनको सबको चलाते रहेंगे, गुड़ पिघल जाएगा। और अच्छे से इसको पकाना है, कम से कम 15-20 मिनट तक मीडियम आंच पे। सबको पीस दिया है। ये देखिए, और इसको मीडियम आंच पे मैंने 15-20 मिनट तक बिल्कुल हल्की आंच पे बन रहा है। और ये पक चुका है। और बिल्कुल ठंडा जब हो जाए तब बच्चों बड़े जिसको भी खांसी जुकाम हो 1-1, 2-2 चम्मच सुबह शाम दीजिए, काफ़ी राहत मिलता है। ये बन के रेडी है। ये गुड़ पक गया अच्छे से। इसमें मैंने घी आप देख सकते थे, काफ़ी फ़ायदेमंद बना है। इसको लिक्विड सा रखा है, ठंडा करके इसको खाएं।